सभी भक्त दोनों हाथ ऊपर करके कि मिश्री से मीठे बोले हमारी राधा रानी के मिश्री से राधा रानी के हमारी श्री ठाकुरानी के राधा कलश वाली भावनाओं को टिप्पण दे करके और वस्त्र दे करके हमारे आदरणीय हमारी बहन जी परीक्षित महाराज बहन जी की तरफ से या भैया जी की तरफ से? बहन जी की तरफ से, अच्छा दोनों की तरफ से हमारी बड़ी बहन जी और हमारे बड़े भ्राता जी हैं, सभी बहनों को सम्मान दे रहे हैं और देना चाहिए हैं? और जो सम्मान देते हैं उनके घर में कभी भंडार की वस्त्र मेरे बड़े भ्राता श्री इंजीनियर साहब जी और टिप्पण मेरी बड़ी बहन जी प्रदान कर रही है। राधे रानी के हमारी श्री ठाकुरानी के राधे मिश्री से मीठे बोले हमारी राधा प्यारी के पतले होठ हमारी राधा रानी के पतले होठ हमारी राधा प्यारी के होठन पे लाली लाल हमारी राधा रानी के ओ राधा रानी के हमारी श्री ठाकुरानी के राधा मिश्री से ऐसी नहीं मिश्री से बोला मिश्री से मीठे बोले हमारी राधा रानी के मिश्री से हमारे भाइयों की आवाज ज्यादा निकल रही है, ध्यान रखना। हाँ कि मिश्री से मीठे बोले हमारी राधा रानी के मिश्री
से मीठे बोल हमारी राधा प्यारी के। सर्वेश्वरी राधा का कितना सुंदर श्रृंगार है। हे मोटे मोटे नैन हमारी श्री महारानी के। मोटे मोटे नैन हमारी राधा रानी के। कजरा साले हमारी राधा प्यारी के। से मीठे बोल हमारी राधा रानी के। बोलिए सर्वेश्वरी राधा मैया की जय हो।